हेलो गाइस। तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक F1 के करियर की तरफ से हैकिंग बुक की। बुक में उससे ज़्यादा कुछ खास है नहीं, मतलब पैकिंग भी का ज़्यादा कूल नहीं है। तो ये है हमारी बुक, ये हमारे रजत ग्रोवर की तरफ से है। तो चलिए देखते बुक के अंदर क्या है। बॉक्स के अंदर बॉक्स के अंदर हमारी कुछ डिटेल्स होगी। और यह है हमारी बुक, ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बस हैकिंग के लिए अच्छी है। इसके पीछे हमारी वेबसाइट और लिंक होगी बुक के पीछे, और ईमेल और हमारा पासवर्ड और आईडी। गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग।